तो नमस्कार दोस्तों, आज मैं तुमको इस तरीके से ब्लूटूथ स्पीकर को रिपेयर करना सिखाऊंगा। इस तरीके से ब्लूटूथ स्पीकर को कैसे रिपेयर किया जाता है इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप सिखाऊंगा। एंड इस तरीके से ब्लूटूथ स्पीकर को क्या फॉल्ट है वो भी बताऊंगा। एंड इस तरीके से फॉल्ट आएगा तो कैसे आप सॉल्व कर सकते हैं इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा एंड सिखाऊंगा। तो प्लीज़ मेरे वीडियो को फर्स्ट क्लास देखते रहिए, स्किप मत कीजिए, नहीं तो समझ नहीं आएगा। चलो वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट। सो दोस्तों, सबसे पहले इस तरीके से ओपनर लेने के बाद इसका जो ऊपर वाला जाली है इसको खोलना होगा। ठीक है, तो फटाफट करके मैं इसको खोल लेते हैं। तो इस तरीके से आपको जाली को खोल लेना है। खोलने के बाद इस तरीके से पलट लेना है। पलट लेने के बाद इसका जो ड्राइवर सर्किट है, इसका जो एम्पलीफायर है, इसको निकालना होगा। तो निकालने के लिए यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर चार्ज करके आपके सबसे पहले यहाँ पर दिखाएंगे चार्जिंग सॉकेट को खराब हो गया है। चार्जिंग सिस्टम जो है वो सही है क्या खराब है उसको चेक करना है। तो इस तरीके से चार्जिंग जैक यहाँ पर ले लेंगे। लेने के बाद आपको यहाँ पर लगा कर देखेंगे। ठीक है, तो इस तरीके से मैं यहाँ पर लगा लेते हैं। तो इस तरीके से लगा लेने के बाद इसका जो यहाँ पर देख सकते हैं जो लेयर एलईडी है इसका जलना स्टार्ट हो गया। जो इसका जो चार्जिंग जो सर्किट है सही है। एंड इसको यहाँ पर देख सकते हैं कोई भी जो यहाँ पर इंडिकेटर है जो बहुत अच्छी तरीके से जल रहा है। ठीक है, तो देख सकते हैं इसको रिव्यू में लाइट यहाँ पर बंद करके आपको दिखाते हैं। ठीक है, तो देख सकते हैं तो चार्जिंग जैक को यहाँ पर इस तरीके से करके यहाँ पर निकाल लेंगे। तो निकाल लेने के बाद आपको दोस्तों क्या करना है, यहाँ पर स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसका जो स्क्रू है इसको सबसे पहले खोल लेना है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर खोल लेते हैं। तो इस तरीके से खोलने के बाद इसका ड्राइवर सर्किट को इस तरीके से बाहर निकाल लेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर फटाफट करके इसको बाहर निकाल लेते हैं। निकाल लेने के बाद आपको दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं जो बैटरी का पॉइंट है, यहाँ पर बैटरी का पॉइंट नहीं दिया हुआ है। यहाँ पर जो पेचे का साइड यहाँ पर सोल्डिंग किया था। ठीक है, तो यहाँ पर टूट चुका है। तो क्या प्रॉब्लम है इसको सबसे पहले कनेक्ट करके देखेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं 2 वायर यहाँ पर लगा था, तो यहाँ पर शॉर्ट होके खराब हो गया। तो क्या हुआ है मुझको पता नहीं लग रहा है। तो इसको खोलने के बाद इसको सोल्डिंग करके देखेंगे ऑन होता है कि नहीं होता। सबसे पहले सर्किट को बाहर निकाल लेंगे। निकाल लेने के बाद जो स्पीकर है इसको भी खोलना होगा। ठीक है, तो फटाफट करके इसको खोल लेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं जो सर्किट है कोई भी डैमेज तो नहीं हुआ, इसको आपको देखना है। ठीक है, तो इस तरीके से आपको इसको ये स्पीकर को इस तरीके से पलट लेना है। तो यहाँ पर मैं पलट लेते हैं। तो पलट लेने के बाद यहाँ पर 2 स्क्रू मिल जाएगा, इसको फटाफट करके खोल लेते हैं। तो इस तरीके से आपको स्पीकर को बाहर निकाल लेना है। ठीक है, तो इस तरीके से बाहर निकाल लेने के बाद सर्किट को भी इस तरीके से बाहर निकाल लेंगे। ठीक है, तो बाहर निकाल लेने के बाद बैटरी को भी निकालना होगा। तो इसको सर्किट को सबसे पहले बाहर निकाल लेते हैं। तो इसको इस तरीके से करके बाहर निकाल लेने के बाद जो बैटरी का है इसको भी बाहर निकाल लेते हैं। ठीक है, तो बैटरी का इस तरीके से देखते हैं। यहाँ पर जो बैटरी का जो तार है इसको तुमको दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं, आपको दिखाते हैं। यहाँ पर थोड़ा थोड़ा करके काटा हुआ है यानी इसको जल गया है। क्या हुआ है कुछ पता नहीं लग रहा है। इसको सबसे पहले बैटरी का वोल्टेज चेक करना है, बैटरी का वोल्टेज सही है का नहीं है। इसको 3.7 वोल्ट का बैटरी है यहाँ पर लगा हुआ है। ठीक है, तो इसको चेक करना है। तो चेक करने के लिए मैं मल्टीमीटर का यूज़ करूँगा। यहाँ पर मल्टीमीटर ले लेते हैं। लेने के बाद आपको दोस्तों यहाँ पर वोल्टेज चेक करना है। तो यहाँ पर DC 20 वोल्ट में यहाँ पर रखना है। रखने के बाद आपको दोस्तों 2 कोरों पे यहाँ पर प्लस के साथ प्लस एंड माइनस के साथ माइनस लगा कर देखेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं वोल्टेज बहुत अच्छे तरीके से आ रहा है, वोल्टेज सही है। ठीक है, तो इस तरीके से वोल्टेज सही है। तो क्या करना है आपको, इसको मल्टीमीटर को साइड में करेंगे। साइड में करने के बाद यहाँ पर 2 वायर जोड़ना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं प्लस माइनस बहुत अच्छे तरीके से आपको दिखाई दे रहा होगा। इस तरीके से आपको दोस्तों प्लस माइनस देख के 2 वायर को कनेक्शन करने के बाद बैटरी को कनेक्शन करके देखेंगे। तो यहाँ पर 2 वायर में यहाँ पर ले लिया हूँ। लेने के बाद आपको दोस्तों यहाँ पर छिल के यानी यहाँ पर सोल्डिंग करेंगे। तो फटाफट करके इसको छील लेते हैं। 2 वायर को इस तरीके से छीलने के बाद इसको स्टैंड में इस तरीके से लगा देंगे। लगाने के बाद आपको दोस्तों यहाँ पर 2 पॉइंट को प्लस माइनस देख के यहाँ पर कनेक्शन कर लेंगे। तो थोड़ा सा पेस्ट लगाना बहुत ज़रूरी है, सोल्डिंग बहुत अच्छे होते हैं इसलिए। तो यहाँ पर पेस्ट लगा लेंगे। ठीक है, तो फटाफट करके इसको पेस्ट लगा लेते हैं। तो इस तरीके से पेस्ट लगाने के बाद 2 पॉइंट को फटाफट करके सोल्डिंग कर लेंगे। तो इस तरीके से आपको दोस्तों 2 पॉइंट को सोल्डिंग कर लेना है। सोल्डिंग करने के बाद आपको दोस्तों यहाँ पर इस तरीके से आपको देखना है कोई भी 2 पॉइंट यहाँ पर सोल्डिंग किया हो वो तुमको दोस्तों शॉर्ट नहीं करना है। तो इस तरीके से शॉर्ट नहीं हुआ इसके लिए आपको बहुत ध्यान रखना है। तो यहाँ पर ब्रश से थोड़ा सा साफ कर देते हैं। साफ करने के बाद आपको दोस्तों यहाँ पर 2 पॉइंट को यहाँ पर प्लस के साथ प्लस एंड माइनस के साथ माइनस इस तरीके से लगाकर यहाँ पर जो सर्किट है इसको ऑन करके देखेंगे। ठीक है, तो फटाफट करके 2 पॉइंट को यहाँ पर जोड़ लेते हैं। तो इस तरीके से जोड़ लेने के बाद इसको सर्किट को ऑन करके देखेंगे ऑन होता है कि नहीं होता। तो देख सकते हैं ऑन हो चुका है। तो इसको सबसे पहले साउंड को आप सुन सकते हैं। देखिए मैं गाना बजा दिया हूँ, इस तरीके से देख सकते हैं। तो
दोस्तों सर्किट तो सही है, इसका बैटरी का ही प्रॉब्लम था जो यहाँ पर हीट होके टूट गया था। तो यहाँ पर सबसे पहले जितना भी यहाँ पर पॉइंट है इसको खोलने के बाद स्पीकर को यहाँ पर कनेक्शन करना है। तो स्पीकर को इस तरीके से यहाँ पर बैठा देंगे एंड 2 स्क्रू है, इसको फटाफट करके स्क्रू को टाइट कर देंगे। ठीक है, तो फटाफट करके मैं यहाँ पर टाइट कर देते हैं। टाइट करने के बाद इसका जाली को भी यहाँ पर लगा देंगे। लगाने के बाद आपको इस तरीके से पलट लेना है। पलट लेने के बाद आपको दोस्तों सर्किट को इस तरीके से जहाँ पर था यहाँ पर लगा देंगे। लगाने के बाद बैटरी को इस तरीके से ग्लू स्टिक के थ्रू यहाँ पर इस तरीके से करके चिपका देंगे। ठीक है, तो यहाँ पर चिपका देने के बाद 2 प्लस माइनस यहाँ पर बैटरी का 2 पॉइंट है, इसको यहाँ पर कनेक्शन कर देंगे। यहाँ पर फटाफट करके हम यहाँ पर कनेक्शन कर देते हैं। कनेक्शन करने के बाद आपको दोस्तों यहाँ पर टैप लगाना बहुत जरूरी है, नहीं तो शॉर्ट सर्किट हो सकते हैं। तो फटाफट करके टैप भी लगा लेते हैं। तो इस तरीके से आपको दोस्तों टैप लगाने के बाद इसका एक स्क्रू था, इसको भी यहाँ पर टाइट कर देंगे। टाइट करने के बाद इसको ऑन करते हैं। आप देख सकते हैं इसका साउंड सुन के आपको अच्छे तरीके से साउंड देगा।